So in the last class, we were discussing about the theories of failures. So we will continue today with the theories of failure. So in the yesterday class, we have focused on the uniaxial stresses or uniaxial case versus the yield point case. Now we have compared the values, different values, you know, values may be, let the first value is principal stress in case of uniaxial, so that is sigma 1. And yield point stress is SYT, that is yield stress and tension. So we have compared sigma 1 with SYT. So this theory we have given the name. The name of the theory is maximum principal stress theory. The second theory, you may say that the shear stress, or you can say the maximum shear stress, maximum shear stress. So this is given by tau, or you can say tau 1, that is sigma 1 by 2. And this principal stress is basically normal stress. So this theory is also termed as maximum normal stress theory. इस theory को कभी कभी हम normal stress theory भी बोलेंगे. मैक्सिमम नॉर्मल स्ट्रेस थ्योरी या फिर मैक्सिमम प्रिंसिपल स्ट्रेस थ्योरी, बात एक ही है ना. तो फर्स्ट थ्योरी के आपको या तो मैक्सिमम नॉर्मल स्ट्रेस या मैक्सिमम प्रिंसिपल स्ट्रेस, है ना. मैक्सिमम वर्ड लगा देंगे तो बढ़िया. सो मैक्सिमम शियर स्ट्रेस थ्योरी, सो टॉ वन इज गिवन बाय सिग्मा वन बाय टू, एंड हियर द एस वाई एस, दैट इज द यील्ड स्ट्रेस इन शियर, इज गिवन बाय SYT divided by 2. So when we compare tau 1 with SYS, then this theory is termed as maximum shear stress theory. When we compare sigma 1 with SYT, then this theory is termed as maximum principal stress theory. Now the third case, maximum principal strain theory. Strain. So in case of uniaxial, it is epsilon 1. And in case of yield point, the strain is epsilon yt. So when we compare say epsilon 1 with epsilon yt, this theory is known as maximum principal strain theory. And one more theory, that is maximum strain energy, that is the maximum strain energy. So strain energy is let U in this case, and in this case let the strain energy is U by T. Formula for U by T is S by T whole square divided by 2E. And formula in case of uniaxial case, it is epsilon 1 square divided by 2e. So when we compare this strain energy with the yield point strain energy, the theory is known as maximum strain energy theory. Okay, so this is the recap of the previous class that we have done in the previous class. So I am now clearing the board and I am going towards the one more theory. The name is maximum distortion energy theory. हाँ, मुझे सुन पा रहे हैं ना मेरी आवाज़? Am I audible? Yes, sir. So this is maximum distortion energy theory. So that we will understood in case of
यूनिएक्साइल के केस में ही समझते हैं है ना, यूनिएक्साइल वर्सेस फील्ड पॉइंट, करेक्ट। सो इन केस ऑफ यूनिएक्साइल लेट दिस इज आवर मैकेनिकल कंपोनेंट, सो व्हाट इज द प्रिंसिपल स्ट्रेस कमिंग ओवर हियर, सिग्मा वन। What is the principal stress coming over here? Sigma 1. And the strain energy, the total strain energy, U total equal to sigma 1 square divided by 2E. This is the strain energy, but we are talking about distortion energy. So total strain energy is the summation of distortion energy plus strain energy due to volume change, or I can say it is UV. I can term it as UD, D for distortion, and it is termed as UV. So total strain energy is the summation of distortion energy and energy due to strain energy due to volume change. Now, strain energy is stored in the component or in the material due to distortion also, due to volume change also. So, summation of these two is known as total strain energy. So, अभी हमने जो एक theory पढ़ी थी maximum strain energy theory. अभी हमने last slide में हमने जो देखा maximum strain energy. तो maximum strain energy से मेरा मतलब है मैक्सिमम टोटल स्ट्रेन एनर्जी, है ना? सो दैट्स व्हाई इट इज यू टोटल, यही फॉर्मूला है इसका, सिग्मा वन स्क्वायर डिवाइड बाय टू। बट हियर इन दिस फिफ्थ थ्योरी, पांचवी थ्योरी में, वी आर नॉट कंसंट्रेटेड ऑन द टोटल स्ट्रेन एनर्जी, वी आर कंसंट्रेटेड ओनली ऑन द डिस्टॉर्शन एनर्जी, है ना? वी आर कंसंट्रेटेड ओनली ऑन द डिस्टॉर्शन एनर्जी। तो हमें क्या करना होगा, यूनिएक्साइल के केस में भी हमको डिस्टॉर्शन एनर्जी को फाइंड करना होगा, है ना? कि यूनिएक्साइल के केस में डिस्टॉर्शन एनर्जी क्या है, यील्ड पॉइंट के केस में डिस्टॉर्शन एनर्जी क्या है, और उन दोनों एनर्जी को जब हम कंपेयर करेंगे, देन वी विल फाइंड समथिंग ऑन द बेसिस ऑफ दैट वी विल कैलकुलेट द डायमेंशन ऑफ दैट कंपोनेंट। तो चलिए अब जरा सा डिस्टॉर्शन एनर्जी कैसे निकालेंगे जरा उस पर बात कर लेते हैं। तो यूनिएक्साइल केस में हमारे पास एक मैकेनिकल कंपोनेंट होता है, ठीक है, उसके ऊपर एक प्रिंसिपल स्ट्रेस होता है सिग्मा वन, ठीक है। यूनिएक्साइल के केस में सिग्मा टू की वैल्यू क्या होती है, जीरो। सिग्मा थ्री की वैल्यू क्या होती है, जीरो, है ना? यूनिएक्साइल केस में एक ही प्रिंसिपल स्ट्रेस होता है, तो सिग्मा वन इज एग्जिस्टिंग, इट इज नॉन जीरो कंपोनेंट, एंड सिग्मा टू इज ए जीरो कंपोनेंट, एंड सिग्मा थ्री इज ए जीरो कंपोनेंट, करेक्ट। So in this case, what is the strain? So epsilon की value, epsilon one की value क्या है? It is by Hooke's law, sigma one divided by E. It is sigma one divided by E. This is the formula for the strain. ठीक है? So this is the strain in, let's suppose, x direction or in the direction of the sigma one. This is a strain in the direction of in which the sigma 1 is acting. Can anyone tell about epsilon 2? What is the strain in the kitni strain hai epsilon 2? Anyone? Sir, zero. Zero. Aur koi? Sir, zero nahi hoga. Zero nahi hoga. Very good. Zero to nahi hoga. और नहीं होगा सर, कम होगी सर। सर जैसे टोटल स्ट्रेन निकालते हैं, टोटल स्ट्रेन का फॉर्मूला होता है सर, एक उसमें डायरेक्शन में निकालना है तो सिग्मा टू अपॉन ई माइनस पॉइजन्स रेशियो इनटू सिग्मा वन अपॉन ई माइनस सिग्मा थ्री अपॉन ई।
अरे सर सीधे फॉर्मूला लगा दे सर, टोटल स्ट्रेन निकालेंगे ना तो ये उसका फॉर्मूला होगा। देखो ऐसे कामों को करने के लिए ऐसे करना चाहिए आपको, आपके पास तीन डायरेक्शन है ना, एक सिग्मा वन वाली, एक सिग्मा टू वाली, एक सिग्मा थ्री वाली, है ना, तीन डायरेक्शन है। तो मान लो वन टू थ्री, तीन डायरेक्शन है आपके पास। तो वन मतलब कौन सी डायरेक्शन, सिग्मा वन वाली, टू मतलब सिग्मा टू वाली, थ्री मतलब सिग्मा थ्री वाली। अब मुझे स्ट्रेन निकालनी है एप्सिलॉन वन, ठीक है, तो सिग्मा वन की वजह से स्ट्रेन क्या हो जाएगी, सिग्मा वन डिवाइडेड बाय ई, भाई स्ट्रेन का फॉर्मूला क्या है, स्ट्रेस डिवाइड बाय यंग्स मॉडुलस, तो सिग्मा वन की वजह से तो ये हो गई। अब सिग्मा टू की वजह से, सिग्मा टू तो परपेंडिकुलर डायरेक्शन में है, तो ये अपनी डायरेक्शन में तो लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन करेगा, कौन सी स्ट्रेन पे करेगा, लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन, और जो परपेंडिकुलर डायरेक्शंस होंगी उनमें क्या करेगा, लेटरल स्ट्रेन करेगा, लेटरल स्ट्रेन करेगा, है ना। तो लेटरल स्ट्रेन की जो वैल्यू है वो कितनी हो जाएगी, सिग्मा टू डिवाइडेड बाई ई मल्टीप्लाइड बाई पॉइजंस रेशियो, है ना, और ये नेगेटिव होगी एक तरह से, क्योंकि यदि लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन पॉजिटिव है तो लेटरल स्ट्रेन नेगेटिव होती है, एंड वाइस वर्सा, हां एंड वाइस वर्सा, नहीं ऐसा जरूरी नहीं है, यदि लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन कंप्रेसिव है उल्टा वाइस वर्सा हो जाता है, टेंसाइल हो जाएगा, सो इट इज न्यू टाइम्स सिग्मा 2 बाय ई। अब आप देखें कि यूनिएक्सियल के केस में सिग्मा 2 तो 0 है, अब सिग्मा 2 0 रखते ही 0 * न्यू बाय ई तो ये टोटल प्रोडक्ट कितना आ जाएगा, 0, ठीक है। तो इस स्ट्रेस की वजह से एप्सिलॉन वन पर कोई इफेक्ट नहीं आएगा, क्योंकि उसका कंपोनेंट जीरो आ रहा है, सिग्मा टू का कंपोनेंट, सिग्मा टू की वजह से जो स्ट्रेन का कंपोनेंट है वो जीरो आ रहा है। सिमिलरली यहाँ पर सिग्मा थ्री की वजह से यदि आप देखेंगे तो न्यू टाइम्स सिग्मा थ्री डिवाइडेड बाई ई हो जाएगा। अब सिग्मा थ्री यूनिएक्सियल के केस में क्या है, जीरो है, तो ये कंपोनेंट भी क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक है। अब हम बात करते हैं एप्सिलॉन टू की, देखो एप्सिलॉन 2 सिग्मा 2 की वजह से कौन सी स्ट्रेन जनरेट हो रही है, एप्सिलॉन 2, है ना, एप्सिलॉन 2 मतलब टोटल स्ट्रेन इन दिस डायरेक्शन, तो इस डायरेक्शन में जो स्ट्रेन जनरेट होगी वो इसकी वजह से भी होगी, इसकी वजह से भी होगी, इसकी वजह से भी होगी, तीनों डायरेक्शन के स्ट्रेसेस का इफेक्ट पड़ता है स्ट्रेन पर। स्ट्रेन केवल ऐसा नहीं है कि वो सिर्फ वाई डायरेक्शन के स्ट्रेस से ही जनरेट होगी, स्ट्रेन तो हर डायरेक्शन के स्ट्रेस से जनरेट होती है, कभी वो लॉन्गिट्यूडनल फॉर्म में जनरेट होती है तो कभी वो लिटरल स्ट्रेन के फॉर्म में जनरेट होती है। तो यदि हम इस डायरेक्शन की बात करें, है ना, डायरेक्शन नंबर टू की बात करें, तो सिग्मा टू की वजह से तो लॉन्गिट्यूडनल जनरेट होगी, तो सिग्मा टू वाले कॉलम में हम लिखेंगे सिग्मा टू डिवाइडेड बाई ई, ये लॉन्गिट्यूडनल के फॉर्म में जनरेट होगी। अब इस डायरेक्शन में सिग्मा वन वाले फॉर्म में वो पॉइजंस रेशियो के फॉर्म में जनरेट होगी, तो ये कितनी हो जाएगी, न्यू सिग्मा वन बाई ई, सिग्मा वन की वजह से इस डायरेक्शन में, है ना, सिग्मा वन की वजह से, और सिग्मा थ्री की वजह से उसी तरह हो जाएगी न्यू टाइम सिग्मा थ्री डिवाइडेड बाई ई। अब देखो यूनिएक्सियल केस में सिग्मा टू जीरो है, तो सिग्मा टू जीरो होने की वजह से ये वाला कंपोनेंट क्या हो गया, जीरो, लॉन्गिट्यूडनल कंपोनेंट तो जीरो हो गया, और जो ट्रांसवर्स कंपोनेंट है क्या वो जीरो होंगे, सिग्मा थ्री जीरो है तो ये वाला कंपोनेंट जीरो हो जाएगा, क्योंकि सिग्मा थ्री जीरो है ना, तो ये वाला कंपोनेंट जीरो हो जाएगा। अब ये वाला कंपोनेंट जीरो होगा क्या, ये कंपोनेंट जीरो नहीं होगा, तो इसका मतलब एप्सिलॉन टू इज नॉट जीरो, है ना। एप्सिलॉन टू क्या है, दिस कॉलम और दिस कॉलम, इन तीनों का समेशन है, है ना। यदि हम, मैं जरा सा कलर चेंज करता हूं, यदि मैं इस वैल्यू का, इस वैल्यू का, इस वैल्यू का, इन तीनों का समेशन करूं तो मुझे एप्सिलॉन वन नेट मिलेगा, एप्सिलॉन वन फाइनल, तो क्या वैल्यू होगी एप्सिलॉन वन की, सिग्मा वन डिवाइडेड बाय ई, ये क्लियर हो गया। अब यदि मैं एप्सिलॉन टू फाइंड करना चाहता हूं तो मुझे इस कॉलम, इस कॉलम, इस कॉलम तीनों का टोटल करना पड़ेगा, ये जीरो बट दिस इज नॉट जीरो, सो क्या वैल्यू आ गई, न्यू सिग्मा वन
डिवाइडेड बाई टी। तो देखिए आपको मतलब मैं समझाना क्या चाह रहा था कि भले ही सिग्मा टू जीरो है लेकिन एप्सिलॉन टू जीरो नहीं है, है ना। किसी ने अभी आंसर दिया था ना कि एप्सिलॉन टू जीरो हो जाएगी, नॉट लाइक दैट, बी केयरफुल। अब स्ट्रेन तो हर डायरेक्शन के स्ट्रेस के अकॉर्डिंग कैलकुलेट होती है, यदि पर्टिकुलर डायरेक्शन में स्ट्रेस भले ही जीरो हो टोटल स्ट्रेन जीरो नहीं होगी, उस डायरेक्शन की टोटल स्ट्रेन जीरो नहीं होगी। तो यहां पर एप्सिलॉन टू की वैल्यू कितनी आ गई, माइनस न्यू सिग्मा वन बाई। सिमिलरली यू कैन कैलकुलेट एप्सिलॉन थ्री। तो एप्सिलॉन थ्री मतलब इस डायरेक्शन की बात करें तो इस डायरेक्शन में एप्सिलॉन थ्री लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन देगा, सिग्मा थ्री क्या देगा, लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन देगा। तो सिग्मा थ्री वाले कॉलम में हम लिख देंगे लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन सिग्मा थ्री बाई ई, बाकी कॉलम्स में आ जाएगी लिटरल स्ट्रेन न्यू टाइम सिग्मा टू बाई ई न्यू टाइम सिग्मा वन बाई ई। अब इनमें देखो सिग्मा टू जीरो है तो ये प्रोडक्ट कट गया, सिग्मा थ्री जीरो है ये प्रोडक्ट कट गया, केवल ये प्रोडक्ट एग्जिस्ट किया। तो क्या वैल्यू आ गई, माइनस न्यू टाइम सिग्मा वन बाई ई इक्वल टू एप्सिलॉन थ्री। तो आप देख पा रहे हैं कि एप्सिलॉन टी एप्सिलॉन टू और एप्सिलॉन थ्री इक्वल है और इक्वल होने भी चाहिए, है ना। यदि तो कुल मिलाकर इन फर्स्ट डायरेक्शन द स्ट्रेन इज सिग्मा वन बाई एंड द अदर टू डायरेक्शन द स्ट्रेन इज इक्वल एंड द वैल्यू इज माइनस न्यू टाइम्स सिग्मा वन बाई, वेयर न्यू इज द पॉइजन्स रेशियो। तो ये अभी हमने किस पर काम किया है, यूनि एक्सेल केस पर काम किया, ठीक है। अब देखो यूनि एक्सेल के केस में मान लो कि मुझे टोटल स्ट्रेन एनर्जी निकालनी है, तो टोटल स्ट्रेन एनर्जी कैसे निकलती है, मैंने अभी आपको फॉर्मूला बताया था सिग्मा वन स्क्वायर डिवाइड बाई टू, यही तो होता है। तो सिग्मा वन की वजह से क्या हो जाएगी, सिग्मा वन स्क्वायर डिवाइड बाई टू, सिग्मा टू की वजह से क्या हो जाएगी, सिग्मा टू स्क्वायर डिवाइड बाई टू, और सिग्मा थ्री की वजह से क्या हो जाएगी, सिग्मा थ्री स्क्वायर डिवाइड बाई टू, दिस इज द टोटल स्ट्रेन एनर्जी। अब यूनि एक्सेल के इसमें सिग्मा टू जीरो है सिग्मा थ्री भी जीरो है तो ये प्रोडक्ट खत्म, ये प्रोडक्ट खत्म, है ना, ये वाला जो टर्म है वो फिनिश और ये टर्म फिनिश। सो बचा हुआ पार्ट क्या बचा, केवल सिग्मा वन स्क्वायर डिवाइड बाई टू ई, जो अभी तक हम आपको पढ़ाते आए थे। ये कंसेप्ट इसलिए समझना जरूरी है कि अभी हम जब बाई एक्सेल केस पर मूव करेंगे तो आपको स्ट्रेन एनर्जी कैलकुलेट करने का फॉर्मूला वगैरह थोड़ा सा दिमाग में क्लियर होना चाहिए। तो अभी तक इतना पार्ट क्लियर है या एक बार और एक्सप्लेन करूं? हाँ जी, देखिए आप मोटा मोटा ये जान लीजिए कि अब मैं जरा सा आपको बाई एक्सेल केस के बारे में हल्का सा बताता हूं। बाई एक्सेल केस में क्या होगा, एक तरफ स्ट्रेस होगा सिग्मा वन और एक तरफ स्ट्रेस होगा सिग्मा टू, दो स्ट्रेस होंगे हमारे पास, दो प्रिंसिपल स्ट्रेस होंगे, है ना। तो इस पर्टिकुलर केस में बता सकते हो एप्सिलॉन वन कितना होगा, एप्सिलॉन टू कितना होगा, एप्सिलॉन थ्री कितना होगा? यस सर। हाँ तो कोई एक जना बताए मुझे। यस सर। हाँ बोलिए सर। एप्सिलॉन वन होगा सिग्मा वन अपॉन ई ओके माइनस न्यू टाइम्स ऑफ सिग्मा टू अपॉन ई ओके, और एप्सिलॉन टू होगा सिग्मा टू अपॉन ई, वेरी गुड, माइनस न्यू टाइम्स ऑफ सिग्मा वन अपॉन ई, वेरी गुड, सिग्मा थ्री सर सर जीरो लेंगे सर, ये जीरो माइनस न्यू टाइम्स ऑफ सिग्मा वन अपॉन ई एंड माइनस न्यू टाइम्स ऑफ सिग्मा टू अपॉन ई, वेरी गुड वेरी गुड, है ना। तो देखिए इस केस पर्टिकुलर केस में सिग्मा थ्री जो है वो जीरो है ना। तो आपको ये समझना जरूरी है कि भले ही सिग्मा थ्री जीरो है लेकिन एप्सिलॉन थ्री जीरो नहीं है। इसी में लोग गलती करते हैं, बहुत सारे मैकेनिकल इंजीनियर अक्सर गलती करते हैं। सिग्मा थ्री इज भले ही जीरो है बट एप्सिलॉन थ्री इज नॉट जीरो। बाय एक्सेल केस की बात समझ में आ रही, एप्सिलॉन वन एप्सिलॉन टू एप्सिलॉन थ्री, है ना, बिल्कुल सही बताया। अब हम थोड़ा सा ट्राई एक्सेल पर भी बात कर लेते हैं। तो मान लीजिए अब हमारे पास एक मैकेनिकल कंपोनेंट है और सिग्मा वन एग्जिस्ट कर रहा है,
सिग्मा टू एग्जिस्ट कर रहा है, सिग्मा थ्री एग्जिस्ट कर रहा है ना। तो इस पर्टिकुलर केस में अप्सिलॉन वन, अप्सिलॉन टू, अप्सिलॉन थ्री, इसकी वैल्यू बतानी है। ठीक है, तो मैं जिससे पूछूं वो बताए, है ना। नमन पंत। यस सर। आप बताइए सर, एप्सिलॉन वन होगा सिग्मा वन अपॉन ई। वेरी गुड। माइनस न्यू टाइम्स ऑफ सिग्मा टू अपॉन ई। वेरी गुड। माइनस न्यू टाइम्स ऑफ सिग्मा थ्री अपॉन ई। शाबाश, बहुत अच्छे। अब सर एप्सिलॉन टू बताइए। सर सिग्मा टू अपॉन ई। वेरी गुड। माइनस न्यू टाइम्स ऑफ सिग्मा वन अपॉन ई। राइट। माइनस न्यू टाइम्स ऑफ सिग्मा थ्री अपॉन ई। शाबाश। नेक्स्ट। सिग्मा थ्री अपॉन ई माइनस न्यू टाइम्स ऑफ सिग्मा वन अपॉन ई। राइट। माइनस न्यू टाइम्स ऑफ सिग्मा टू अपॉन ई। करेक्ट, बहुत अच्छे है ना। अब देखो यहाँ पर सिग्मा वन भी एग्जिस्ट करता है, सिग्मा टू भी एग्जिस्ट करता है, सिग्मा थ्री भी एग्जिस्ट करता है, कोई भी नॉन जीरो कंपोनेंट नहीं है, और दीज आर दी वैल्यूज फॉर दी एप्सिलॉन वन, एप्सिलॉन टू, एप्सिलॉन थ्री। ठीक है, गुड। चलिए मैंने इसे क्लियर कर दिया। तो अब हम वापस यूनि एक्साइल पे आ जाते हैं ना। अभी हमारी थ्योरी कंप्लीट नहीं हुई है, कंसेप्ट चल रहा है। तो यूनि एक्साइल केस में केवल सिग्मा वन एग्जिस्ट करता है ना, सिग्मा टू तो एग्जिस्ट नहीं करता है, सिग्मा थ्री तो एग्जिस्ट नहीं करता है, बट एप्सिलॉन वन एग्जिस्ट करता है, एप्सिलॉन टू भी एग्जिस्ट करता है, एप्सिलॉन थ्री भी एग्जिस्ट करता है, तीनों एग्जिस्ट करते हैं, है ना। भले ही सिग्मा टू सिग्मा थ्री एग्जिस्ट नहीं करते हैं, लेकिन एप्सिलॉन टू एप्सिलॉन थ्री एग्जिस्ट करते हैं। ठीक है, तो स्ट्रेन एनर्जी निकालने का जो जनरल फॉर्मूला है वो हाफ सिग्मा वन एप्सिलॉन वन, हाफ सिग्मा टू एप्सिलॉन टू, प्लस हाफ सिग्मा थ्री एप्सिलॉन थ्री, है ना। ये हम जनरल फॉर्मूला यूज करेंगे स्ट्रेन एनर्जी को कैलकुलेट करने के लिए। करेक्ट, चाहे वो कोई भी केस हो, चाहे वो यूनि एक्सेल केस हो, चाहे वो बाई एक्सेल केस हो, चाहे वो ट्राई एक्सेल केस हो, चाहे वो यील्ड पॉइंट केस हो, है ना। चार चार केसेस में बात कर रहे हैं। यील्ड पॉइंट केस होगा तो भी यहीं से कर ले, इसी फॉर्मूले से कर लेंगे, है ना। कोई भी केस होगा तो अब इस काम को थोड़ा सा और मैं ये बता दूं कि ये जो ये टोटल स्ट्रेन एनर्जी है, ये स्ट्रेन एनर्जी दो चीजों का समेशन है। एक तो डिस्टॉर्शन, स्ट्रेन एनर्जी ड्यू टू डिस्टॉर्शन, और स्ट्रेन एनर्जी ड्यू टू वॉल्यूम, वॉल्यूम चेंज। तो एक तरह से मैं कह सकता हूं यू इक्वल टू यू डी प्लस यू वी। ठीक है, अब हमारी जो पांचवी थ्योरी है वो कंसंट्रेट कर रही है यू डी पर, है ना। तो कुल मिलाकर हमको यू डी फाइंड करना है। तो यू डी फाइंड करने के लिए हम क्या करेंगे, यू में से यू बी को माइनस कर देंगे, है ना। एक ये तरीका है, है ना। यू को निकालना आसान है, यू बी को भी निकालना आसान होगा, तो यू में से यू बी को माइनस कर दो। हालांकि यू डी को डायरेक्ट भी निकाल सकते हैं, है ना, पर वो थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स लंबा प्रोसीजर होगा। तो हम क्या करेंगे, टोटल स्ट्रेन एनर्जी में से स्ट्रेन एनर्जी ड्यू टू वॉल्यूम को माइनस कर देंगे तो हमको स्ट्रेन एनर्जी ड्यू टू डिस्टॉर्शन मिल जाएगी। तो अल्टीमेट एम ये है कि किसी भी तरह से आप डिस्टॉर्शन एनर्जी को फाइंड कर दीजिए। ठीक है, डिस्टॉर्शन एनर्जी को फाइंड कर दीजिए। तो चलिए डिस्टॉर्शन एनर्जी को फाइंड करते हैं, है ना। तो पहले यूनि एक्सेल केस में फाइंड करते हैं। तो ये मेरे पास यूनि एक्सेल केस मैंने ले लिया, सिग्मा वन वर्क कर रहा है ना, सिग्मा टू तो है नहीं, सिग्मा थ्री है नहीं। तो अब इसको मैं ऐसे कह सकता हूँ, इसकी स्टेट एनर्जी कितनी है, सिग्मा वन स्क्वायर डिवाइडेड बाई टू ई। ठीक है, अब इसको मैं इक्विवेलेंट मान रहा हूँ, इट इज इक्विवेलेंट ऑफ ए मैकेनिकल कंपोनेंट प्लस दो पार्ट में डिवाइड कर दिया मैंने। तो मेरा रिप्रेजेंट कर रहा है स्ट्रेन एनर्जी ड्यू टू वॉल्यूम, और ये रिप्रेजेंट कर रहा है स्ट्रेन एनर्जी माइक ऑफ करिए जरा। तो स्ट्रेन एनर्जी ड्यू टू डिस्टॉर्शन, स्ट्रेन एनर्जी ड्यू टू वॉल्यूम, इस तरह से मैंने इसको डिवाइड कर दिया। तो अब देखो वॉल्यूम चेंज के केस में क्या फंडा है,
तीनों डायरेक्शन में एवरेज स्ट्रेस वर्क करता है ना। मान लो ये x डायरेक्शन, ये y डायरेक्शन, या z डायरेक्शन, या 1, 2, 3 डायरेक्शन, तो तीनों डायरेक्शन में एवरेज स्ट्रेस एक्ट करता है। एवरेज स्ट्रेस कैसे निकालोगे? अब एवरेज स्ट्रेस ऐसे निकलेगा कि एक डायरेक्शन में तो स्ट्रेस सिग्मा 1 है, दूसरी डायरेक्शन में सिग्मा 2 है भले ही वो 0 है, तीसरी डायरेक्शन में सिग्मा 3 है भले ही वो 0 है। तो सिग्मा एवरेज क्या हुआ? सिग्मा 1 प्लस सिग्मा 2 प्लस सिग्मा 3 डिवाइडेड बाय 3। अब देखो सिग्मा 1 0, सिग्मा 3 0, तो कुल मिलाकर ये क्या वैल्यू आ गई? सिग्मा 1 बाय 3 आ गई। साइन से लिया है ना सिग्मा एवरेज। बैटरी तो एक और खींच ला, इसका माइक चल रहा है। हां जी पहले बात ही कर लो माइक से। मुझे नाम बताइए जरा, किसका है? जीरो कटर ऑफ को जी को है पा रहे हैं। चला गया कि हाँ जी किसका माइक है माइक ऑफ कर लीजिए ऑल द पार्टिसिपेंट्स। चलिए तो सिग्मा एवरेज इज गिवन बाय सिग्मा 1/3 है ना। तो मैं एक तरह से ये बोल सकता हूँ कि इधर भी मेरा सिग्मा एवरेज काम कर रहा है ना और ये वॉल्यूमेट्रिक है तो इस सिग्मा एवरेज को एक जनरल नोटेशन दे देता हूँ, लेट सिग्मा बी है ना स्ट्रेस ड्यू टू वॉल्यूम है ना सिग्मा बी बोल। तो ये सिग्मा बी एक्ट कर रहा है, इधर भी सिग्मा बी एक्ट कर रहा है, इधर भी सिग्मा बी एक्ट कर रहा है ना। तो ये अब कौन सी सिचुएशन बन गई? वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेस वाली सिचुएशन बन गई है ना। तो इन तीनों स्ट्रेस की वजह से, जो कि आपस में इक्वल भी है, सिग्मा बी, तो इन तीनों की वजह से जो स्ट्रेन एनर्जी स्टोर होगी दैट विल बी नोन एज स्ट्रेन एनर्जी ड्यू टू चेंज इन वॉल्यूम। ठीक है, ये स्ट्रेस। सर यहाँ पे एवरेज को लिया था सर सिग्मा का। देखो वॉल्यूम चेंज में वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन का जब आप कंसेप्ट पढ़ेंगे, ठीक है, ये आपका प्रीवियस में है। वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन में जब हम कंसेप्ट करते हैं तो आप एक तरह से समझ लो ये फ्लूड भरा हुआ है किसी के, ठीक है, हाइड्रोस्टैटिक कंडीशन। हाँ हाइड्रोस्टैटिक कंडीशन, मान लो इसके अंदर कोई कंपोनेंट पड़ा हुआ है, तो आप बताओ ये फ्लूड के अंदर है तो इसको तीनों डायरेक्शन से इक्वल स्ट्रेस आ रहा है या अलग अलग आ रहा है? इक्वल आएगा सर। हाँ तो ये वॉल्यूमेट्रिक उसमें कंसेप्ट में ली हुई है, हमने डेफिनेशन में ली हुई है ये चीज, है ना। तो यहाँ पर हमने क्या किया, इस टोटल स्ट्रेस कंपोनेंट्स को हम दो पार्ट में डिवाइड कर रहे हैं। एक पार्ट तो वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन के फॉर्म में डिवाइड कर रहे हैं और एक डिस्टॉर्शन के फॉर्म में डिवाइड कर रहे हैं। तो हमने वॉल्यूमेट्रिक का तो निकाल लिया, अब हम डिस्टॉर्शन का निकालेंगे। तो डिस्टॉर्शन का कैसे निकालें? देखो डिस्टॉर्शन का स्ट्रेस निकालने के लिए कितना स्ट्रेस था? सिग्मा 1। सिग्मा 1 में से सिग्मा वी तो वॉल्यूम के लिए यूज हो गया, तो डिस्टॉर्शन के लिए कितना बचा? सिग्मा 1 माइनस सिग्मा वी, ये हमारा डिस्टॉर्शन के लिए बचा, करेक्ट। अब दूसरी डायरेक्शन पे आ जाओ, दूसरी डायरेक्शन में कितना स्ट्रेस था? 0 ही था। अब 0 में से सिग्मा वी वॉल्यूम चेंज के लिए यूज हो गया, तो फिर इधर कितना बचा? 0 माइनस सिग्मा बी, यानी कि माइनस सिग्मा बी, 0 माइनस सिग्मा या माइनस सिग्मा बी ऐसे बोल सकते हैं। अब इस डायरेक्शन में बात कर लेते हैं, इस डायरेक्शन में कितना स्ट्रेस था टोटल? 0 ही था, सिग्मा 3 यूनिएक्सल केस में। अब इस 0 में से सिग्मा बी तो यूज हो गया वॉल्यूम के लिए, तो बचा कितना? 0 माइनस सिग्मा बी, ये बचा। तो देखो मेरी जो स्ट्रेस कंडीशन थी यूनि एक्साइल की, वो मैंने दो पार्ट में डिवाइड कर ली। एक पार्ट तो ये है कि जिसमें डिस्टॉर्शन हो रहा है, और डिस्टॉर्शन के स्ट्रेस क्या है? सिग्मा 1 माइनस सिग्मा वी इन फर्स्ट डायरेक्शन, माइनस सिग्मा वी इन सेकंड डायरेक्शन, एंड माइनस सिग्मा वी इन थर्ड डायरेक्शन। तीन डायरेक्शन में स्ट्रेस यहां भी आ गए और तीन डायरेक्शन में स्ट्रेस यहां भी आ गए। अब कुल मिला के यूनि एक्साइल केस इज ट्रीटेड एज द ट्राई एक्साइल केस for the distortion
एंड ट्राई एक्सएल केस फॉर दी वॉल्यूम चेंज. आप देखें ना चीज कितनी मतलब देखने में यूनि एक्सएल थी बट उसको अलग अलग यदि आप देखें तो एक तरह से वो ट्राई एक्सएल केस है. ठीक है, तो अब हमें क्या करना है, इस वाले काम पर काम करना आसान है ना, हम इस पर भी काम कर सकते हैं डायरेक्ट, लेकिन इस पर काम करना आसान है क्योंकि आप देख रहे हैं सिग्मा वी है ना, इक्वल स्ट्रेसेस आ रहे हैं है ना, तो इस स्ट्रेन एनर्जी को निकालना आसान है. तो हम क्या करेंगे, इस स्ट्रेन एनर्जी को निकाल लेंगे और टोटल स्ट्रेन एनर्जी में से हम इस स्ट्रेन एनर्जी को माइनस कर देंगे तो हमें ये वाली स्ट्रेन एनर्जी मिल जाएगी. बात समझ पा रहे हैं क्यों मैं ये सब कहानी बता रहा हूं आपको. तो मुझे कुछ नहीं करना है, केवल वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन एनर्जी को फाइंड करना है और इस स्ट्रेन एनर्जी में से उसको माइनस कर देना है और मेरा काम हो जाए. ठीक है, तो चलिए मैं बोर्ड को क्लियर कर रहा हूं. अब मैं वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन एनर्जी को फाइंड करूंगा. तो वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन एनर्जी देखो, इधर कितना स्ट्रेस एक्ट कर रहा है, सिग्मा बी, इधर कितना कर रहा है, सिग्मा बी, और इधर कितना कर रहा है, सिग्मा बी. अब स्ट्रेन एनर्जी कैसे निकलती है, स्ट्रेन एनर्जी का जनरल फॉर्मूला है, इसकी वजह से हो जाएगी सिग्मा वी एप्सिलॉन वी है ना. सिग्मा वी क्या है, स्ट्रेस इन दी फर्स्ट डायरेक्शन, और एप्सिलॉन वी क्या है, स्ट्रेस इन दी स्ट्रेन इन दी फर्स्ट डायरेक्शन ड्यू टू वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेसेस. अब ये जो बात चल रही है केवल वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेसेस की चल रही है, डिस्टॉर्शन की नहीं चल रही है, टोटल की नहीं चल रही है. ठीक है, तो हमने क्या किया, हाफ सिग्मा वी एप्सिलॉन वी प्लस, अब दूसरे पे आ जाते हैं, हमने इसका कंपोनेंट कर लिया, अब इसका करिए, इसका भी स्ट्रेस वही है, तो हाफ सिग्मा वी एप्सिलॉन वी इसका भी हो जाएगा, सिग्मा वी एप्सिलॉन वी प्लस, अब तीसरे वाले की वजह से स्ट्रेन क्या हो जाएगी, वो भी सेम हो जाएगी, हाफ सिग्मा वी एप्सिलॉन वी. ठीक है, अब इन तीनों को यदि हम प्लस कर दें तो ये हो जाएगा 3/2 सिग्मा वी एप्सिलॉन वी, 3/2 सिग्मा वी एप्सिलॉन वी, ये हो जाएगी. अब देखो जब तीनों डायरेक्शन में स्ट्रेस हैं और तीनों डायरेक्शन के स्ट्रेस इक्वल हैं है ना सिग्मा भी, तो मुझे बताओ जरा एप्सिलॉन वी की वैल्यू क्या होगी. एप्सिलॉन निकालना तो अभी हमने सीख ही लिया है, तो एप्सिलॉन वी निकालने के लिए इसकी वजह से तो लॉन्गिट्यूडनल, तो सिग्मा वी डिवाइडेड बाई ई, लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस क्या, स्ट्रेन क्या होती है, लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस डिवाइडेड बाई यंग्स मॉडुलस माइनस इस वाले की वजह से लिटरल स्ट्रेन आएगी इधर, तो लिटरल स्ट्रेन के लिए पॉइजन रेशियो इनटू सिग्मा बी डिवाइडेड बाय ई माइनस, इसकी वजह से भी लिटरल स्ट्रेन आएगी, तो माइनस न्यू टाइम सिग्मा बी डिवाइडेड बाय ई. यदि हम इसको सॉल्व करें सिग्मा बी बाय 1 माइनस 2 न्यू है ना, आप सिग्मा बी कॉमन ले लेंगे तो ये हो जाएगा 1-2 न्यू डिवाइडेड बाय इनटू सिग्मा बी डिवाइडेड बाय ई, ये हो जाएगा. तो ये हमारा एप्सिलॉन वी हो गया, याद रखिएगा ये तो याद हो जाए बिल्कुल कि वॉल्यूमेट्रिक के केस में एप्सिलॉन वी कितना होता है, 1-2 न्यू सिग्मा वी बाई ई होता है. बहुत हेल्प करेगा आपको ये गेट में भी हर जगह कि एप्सिलॉन वी कितना होता है, 1-2 न्यू सिग्मा वी बाई ई होता है. ठीक है, बस अब इस वैल्यू को यहाँ पुट कर दो तो अब आपका काम चालू हो जाएगा, पुट कर दीजिए वैल्यू को तो अब आपका आंसर हो गया 3/2 सिग्मा वी. सिग्मा वी की वैल्यू भी पुट कर सकते हैं, चलो बाद में कर देंगे, पहले सिग्मा वी रहने दो. एप्सिलॉन वी कितना हो गया, 1-2 न्यू, यहां से मैंने पुट कर दिया ये वाला फिगर, 1-2 न्यू इनटू सिग्मा वी डिवाइडेड बाय ई, ये हो गया. अब मैंने क्या किया, 3/2 1-2 न्यू डिवाइडेड बाय ई सिग्मा वी स्क्वायर हो गया है ना, क्या हो गया, सिग्मा वी स्क्वायर हो गया. और आपको पता है सिग्मा वी मैंने आपको बताया था सिग्मा एवरेज, और सिग्मा एवरेज मेरा क्या था, सिग्मा 1/3, ये मेरा निकल के आया था अभी मैं बता चुका हूं आपको. तो सिग्मा वी की जो वैल्यू है वो सिग्मा 1/3 है, तो एक तरह से मैं लिख सकता हूं सिग्मा 1/3 का होल स्क्वायर, लिख सकता हूं कि नहीं, सिग्मा वी स्क्वायर को मैं सिग्मा 1/3 का होल स्क्वायर लिख सकता हूं. तो अब यदि मैं इसे सॉल्व करूं तो ये कितना आ जाएगा, देखो 3^2 9 और 1 3 कैंसिल हो जाएगा, तो 3 2 6 तो नीचे कितना आएगा, 6e आएगा, और ऊपर कितना आ जाएगा,
वन माइनस, और यहां पर एक मिनट, सिग्मा वी एप्सिलॉन वी वन माइनस टू न्यू ये आ गया, और कितना आ जाएगा सिग्मा वन स्क्वायर. सो वन माइनस टू न्यू सिग्मा वन स्क्वायर डिवाइडेड बाय सिक्स ई. देख लीजिए सॉल्यूशन सही है, मैंने ठीक लिखा है यस और नो? एक थ्री कैंसिल हो जाएगा है ना. तो ये मेरी, हाँ तो अब ये मेरी क्या हो गई, स्ट्रेन एनर्जी हो गई ड्यू टू वॉल्यूम, वॉल्यूम चेंज. मैंने वॉल्यूम चेंज की स्ट्रेन एनर्जी निकाली, ये मेरा वॉल्यूम चेंज ही निकल रहा है शुरू से यूवी है ना, वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेस है तो वॉल्यूम की वजह से निकल रहा है. ठीक है, तो अब ये यूवी आप लोग याद रखिए. मैं थोड़ा सा इसको इरेज कर लेता हूँ हल्का सा, आई एम टेकिंग ए इरेजर नाउ. सो ये मैं निकाल देता हूँ. ठीक है, अब हमारे पास वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन एनर्जी भी अवेलेबल है, टोटल स्ट्रेन एनर्जी भी अवेलेबल है, तो फिर डिस्टॉर्शन एनर्जी निकालने में कोई प्रॉब्लम नहीं है. और जैसे ही डिस्टॉर्शन एनर्जी निकल जाएगी वैसे ही हम अपनी थ्योरी को कंप्लीट कर लेंगे कंपेयर करके. तो चलिए मैं निकालता हूं यूडी. यूडी क्या होता है, यू माइनस यूवी. यू का फॉर्मूला बहुत क्लियर है, सिग्मा वन स्क्वायर बाई टू ई यूडी एक्सएल के केस में. माइनस, अब इस वैल्यू को लिख दीजिए, वन माइनस टू न्यू सिग्मा वन स्क्वायर डिवाइडेड बाई सिक्स ई. अब इसका एलसीएम ले लीजिए आप, तो एलसीएम कितना आ गया 6c, तो ये कितना हो गया 3, सिग्मा 1 स्क्वायर तो कॉमन आ जाएगा, तो 3 माइनस 1 प्लस 2 न्यू यही हो जाएगा मल्टीप्लाइड बाय सिग्मा 1 स्क्वायर, तो ये हो गया 2 प्लस 2 न्यू, 2 प्लस 2 न्यू डिवाइडेड बाय 6e इनटू सिग्मा 1 स्क्वायर. अब दो कॉमन लेके काट भी सकते हो, तो फाइनल आंसर क्या हो जाएगा, 2 3 जा 6, तो ये हो जाएगा 1 प्लस न्यू बाई 3 ई है ना. तो मैं जरा सा इसको यहां लिख देता हूं, इक्वल टू 1 प्लस न्यू डिवाइडेड बाई 3 ई सिग्मा 1 स्क्वायर, करेक्ट. तो देखिए हमने डिस्टॉर्शन एनर्जी को निकाल लिया, याद रखिएगा आप इसको 1 प्लस नोट कर लीजिएगा, मैं आगे पूछूंगा, ये काम आती रहेंगी चीजें. अब डिराइव नहीं कराऊंगा आप, तो डायरेक्ट यूज करूंगा ना, 1 प्लस न्यू डिवाइड बाई 3 सिग्मा 1 स्क्वायर, ये हमारी डिस्टॉर्शन एनर्जी हो गई, करेक्ट. किसकी वजह से, ये किसकी वजह से डिस्टॉर्शन एनर्जी है, ड्यू टू यूनिएक्सियल केस. यूनिएक्सियल केस में डिस्टॉर्शन एनर्जी इतनी होती है. ठीक है, अब हम थोड़ा सा बोर्ड क्लियर कर लेते हैं. तो हमें मिल गया यूडी 1 प्लस न्यू डिवाइड बाई 3e सिग्मा 1 स्क्वायर, मिल गया. ये कौन से केस में मिला, यूनिएक्सियल केस में मिला, करेक्ट. अब हम यहां पर यील्ड पॉइंट की बात करेंगे, यील्ड पॉइंट. तो जैसे यूनिएक्सियल के केस में कंडीशन थी कि यहां सिग्मा 1 आ रहा था, तो यील्ड पॉइंट के केस में कंडीशन क्या है कि यहां पर SYT आ रहा है, SYT, बस यही तो चेंज है, यहां सिग्मा 1 आ रहा है, यहां पे SYT आ रहा है, तो फिर फॉर्मूले में कोई चेंज नहीं आएगा. जिस तरह से ये डिराइव हुआ है उसी तरह से ये भी डिराइव हो जाएगा, तो जो आंसर इसका आया है लगभग बिल्कुल सिमेट्रिकल आंसर इसका भी आ जाएगा. तो इस केस में जो UD आएगा दैट विल बी 1 प्लस न्यू डिवाइडेड बाई 3 ई इंटू सिग्मा 1 की जगह पर SYT हो जाएगा, बस बाकी सेम रहेगा. तो देखो यील्ड पॉइंट पर डिस्टॉर्शन एनर्जी ये होती है, यूनिएक्सियल केस में डिस्टॉर्शन एनर्जी ये होती है, और हमारी थ्योरी कहती है कि कोई कंपोनेंट कब फेल होगा, जब कोई कंपोनेंट जब फेल होगा जब उसमें स्टोर की जाने वाली डिस्टॉर्शन एनर्जी यील्ड पॉइंट की डिस्टॉर्शन एनर्जी से ज्यादा हो जाएगी तो कंपोनेंट फेल हो जाएगा, है ना. तो हमको इन दोनों को क्या करना है, कंपेयर करना है. तो कंपेयर करने पे हमको एक फॉर्मूला मिल गया, यूडी लेस देन, और इसको हम थोड़ा सा डिफरेंशिएट करने के लिए यूडी वाई टी बोल सकते हैं, है ना, यूडी वाई टी डिस्टॉर्शन एनर्जी एट द यील्ड पॉइंट.
तो ud should be less than ud by t, तो हमारा कंपोनेंट क्या है, सेफ है। तो ये हमारी कंडीशन हो गई सेफ डिजाइन के लिए, ठीक है। तो दिस कंप्लीट्स द थ्योरी, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है, इसमें काफी कैलकुलेशन है। हाँ, ये थ्योरी थोड़ा ज्यादा कैलकुलेशन मानती है, क्योंकि इसमें टोटल स्ट्रेन एनर्जी में से वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन एनर्जी को माइनस करना पड़ता है, और माइनस करने के बाद फिर कंपेयर करना पड़ता है, ठीक है। तो यहां तक यदि कोई डाउट है, क्योंकि मैं पांचों थ्योरी बता चुका हूँ यूनिएक्साइल में, और अब मैं सीधा मूव कर रहा हूँ बाई एक्साइल की तरफ मूव करूंगा, लेकिन उससे पहले आपकी क्वेरीज। हाँ जी, किसी की भी हो तो अनम्यूट करें अपना माइक और बोले। क्लियर है? अच्छा, आपने जब सॉन्ग पढ़ा होगा तो आपने इन थ्योरीज को पढ़ा होगा जरूर। यस सर, यस, है ना, पढ़ा होगा। यस, और इतना डिटेल में पढ़ा होगा मेरे ख्याल से। ये यस सर, सेम इतना ही पढ़ा। तो मैं चलूं फिर बाय एक्सएल केस की तरफ, जैसे आपका कोई क्वेश्चन है। यस सर, यस। चलिए, तो अब मैं इसको क्लियर कर देता हूं। अब मैं आ जाता हूं बाय एक्सएल। अब देखो बाय एक्सएल में क्या होगा, इधर वाला कॉलम चेंज नहीं होगा, ये यील्ड पॉइंट से ही कंपेयर होगा, है ना। तो बाई एक्साइल केस में सबसे पहली थ्योरी कौन सी है, मैक्सिमम प्रिंसिपल स्ट्रेस थ्योरी, है ना, मैक्सिमम प्रिंसिपल। ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है ना, मैक्सिमम प्रिंसिपल स्ट्रेस थ्योरी। थ्योरी तो आपको बिल्कुल ही क्लियर होनी चाहिए यूनिएक्साइल केस में, बाई एक्साइल केस में और ट्राई एक्साइल केस में, है ना। तो मैक्सिमम प्रिंसिपल स्ट्रेस थ्योरी में क्या है, अब बाई एक्साइल केस है, बाई एक्साइल केस है मतलब सिग्मा वन एग्जिस्ट करेगा, सिग्मा टू एग्जिस्ट करेगा, सिग्मा थ्री क्या होगा, जीरो, ठीक है। एप्सिलॉन वन एग्जिस्ट करेगा, एप्सिलॉन टू एग्जिस्ट करेगा, एप्सिलॉन थ्री कितना होगा, बोलो, नॉट जीरो, नॉट जीरो, ये भी एग्जिस्ट करेगा, है ना। एप्सिलॉन वन भी एग्जिस्ट करेगा, एप्सिलॉन टू भी एग्जिस्ट करेगा, एप्सिलॉन थ्री भी एग्जिस्ट करेगा, भले ही सिग्मा थ्री एग्जिस्ट ना कर, वेरी क्लियर, ठीक है। तो बस कुछ नहीं करना है, अब हमारे पास दो प्रिंसिपल स्ट्रेस है, पहले तो एक ही प्रिंसिपल स्ट्रेस था, अब हमारे पास दो प्रिंसिपल स्ट्रेस हैं, सिग्मा वन सिग्मा टू, तो इन दोनों में से कोई एक ज्यादा होगा, है ना, कोई एक तो ज्यादा होगा, तो दो कंडीशन बनेगी। पहली कंडीशन बनेगी कि सिग्मा वन सिग्मा टू से बड़ा है, और दूसरी कंडीशन बनेगी कि सिग्मा टू सिग्मा वन से बड़ा है, दो कॉम्बिनेशन बनेंगे, है ना। माइक ऑफ करिए, सिग्मा वन सिग्मा टू से बड़ा है या सिग्मा टू सिग्मा वन, यदि पहली कंडीशन ट्रू है तो हम पहले ये ज्यादा हुआ तो ज्यादा वाले केस को यील्ड पॉइंट से कंपेयर कर देंगे, ठीक है। यदि पहले वाला केस है तो सिग्मा वन को कंपेयर कर देंगे, और यदि दूसरा वाला केस है तो सिग्मा टू को कंपेयर कर देंगे, कंपेयर कंपेयर, ठीक है। अभी तो हमें थ्योरी के पॉइंट ऑफ व्यू से पता नहीं है ना कि कौन बड़ा है, जब हम न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे और जब हम न्यूमेरिकल वैल्यू आ जाएगी तो हमें पता लग जाएगा कि सिग्मा वन बड़ा है या सिग्मा टू बड़ा है, तो जो भी बड़ा होगा उसको एस वाई टी से कंपेयर कर देंगे और अपने कंपोनेंट की डायमेंशंस निकाल लेंगे, बहुत ईजी है ना। तो इसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं है, सिग्मा वन सिग्मा टू नो प्रॉब्लम, ठीक है। तो इस थ्योरी का फिर ना एक वो भी बनाते हैं लोग, थोड़ा सा ग्राफ बना देते हैं, जैसे एक तरफ हमने एक्सिस ले लिया सिग्मा वन, दूसरी तरफ हमने एक्सिस ले लिया सिग्मा टू, ठीक है। यदि सिग्मा वन बड़ा है तो सिग्मा वन शुड बी लेस देन इक्वल टू क्या होना चाहिए, एस वाई टी, यही तो मैक्सिमम कंडीशन है सेफ सेफ होने के लिए, लेस देन इक्वल टू, और मैं इक्वल टू लेके चल रहा हूं। तो सिग्मा वन ये मेरा फर्स्ट एक्सिस है, तो मैं इस ये एक स्ट्रेट लाइन है, तो इस स्ट्रेट लाइन को यदि मैं प्लॉट करता हूं तो प्लॉटिंग में कुछ इस तरह से मुझे दिखाई देगी, दिस इज द फर्स्ट स्ट्रेट लाइन, है ना। इस लाइन की वैल्यू मैं बोल सकता हूं सिग्मा वन इक्वल टू एस वाई टी, करेक्ट। इधर चलू तो माइनस सिग्मा वन आ जाएगा, इधर की तरफ चलू तो माइनस सिग्मा टू आ जाएगा, और यदि मैं दूसरे वाले केस की बात करूं, है ना, पहले वाले केस की बात करूं तो सिग्मा वन इज एस वाई टी, और यदि कंप्रेशन का केस होगा तो मैं इसको प्लस माइनस लगा देता हूं, है ना। तो यहां पर एक और लाइन मुझे मिल जाएगी माइनस एस वाई टी की, तो इसको मैं बोल सकता हूं सिग्मा वन इज माइनस एस वाई टी कंप्रेशन के केस में, और ये मैं मान के चल रहा हूं कि मेरा
कंपोनेंट टेंशन और कंप्रेशन में इक्वल वैल्यू रख रहा है। यदि अलग अलग वैल्यू रखेगा तो फिर अलग अलग वैल्यू पे प्लॉट हो जाएंगी स्ट्रेट लाइन, ठीक है। अब सिमिलरली दूसरे वाले केस में मुझे क्या मिलेगा, सिग्मा टू बड़ा है तो मुझे मिलेगा सिग्मा टू इक्वल टू प्लस माइनस एस वाई टी, मटेरियल तो वही है तो मुझे फिर एक लाइन तो ऐसे मिलेगी ये वाली और एक लाइन मुझे ऐसे मिलेगी, तो ये लाइन हो जाएगी सिग्मा टू इक्वल टू एस वाई टी और ये हो जाएगी सिग्मा टू माइनस एस वाई टी। अब इन चार स्ट्रेट लाइन हो गई आपके पास, दिस इज द फर्स्ट स्ट्रेट लाइन, दिस इज द सेकंड स्ट्रेट लाइन, दिस इज द थर्ड स्ट्रेट लाइन एंड दिस इज द फोर्थ स्ट्रेट लाइन। और इन चारों से जो एरिया कवर हो रहा है, इन चारों से जो एरिया कवर हो रहा है, इस एरिया को हम क्या कहते हैं, सेफ रीजन, सेफ रीजन, सेफ रीजन, वी टोल्ड दैट सेफ रीजन, दिस इज द सेफ रीजन, है ना। यदि हम इसके अंदर काम करेंगे डिजाइन पॉइंट ऑफ व्यू से तो हम सेफ हैं, और यदि हम इसके बाहर काम करेंगे तो फिर हम अनसेफ, ठीक है, जस्ट हैव एन आइडिया। तो मैक्सिमम प्रिंसिपल स्ट्रेस थ्योरी बहुत क्लियर है, दो स्ट्रेस होंगे, दोनों में से बड़े वाले स्ट्रेस को हम कंपेयर कर रहे हैं, बस इतना ही आना चाहिए। अब हम दूसरी थ्योरी पे आते हैं, है ना। दूसरी थ्योरी में क्या है, दूसरी थ्योरी हमारी है मैक्सिमम प्रिंसिपल स्ट्रेन थ्योरी, स्ट्रेन ले लेते हैं। तो देखो स्ट्रेन थ्योरी में क्या करेंगे हम, अब देखो आपके पास एक तो सिग्मा वन है, एक सिग्मा टू है, एग्जिस्ट कर रहे हैं, सिग्मा थ्री तो एग्जिस्ट नहीं कर रहा है, लेकिन आपके पास एप्सिलॉन वन एग्जिस्ट कर रहा है, एप्सिलॉन टू एग्जिस्ट कर रहा है, एप्सिलॉन थ्री भी एग्जिस्ट कर रहा है। अब इन तीनों में जो बड़ा है, इन तीनों में जो सबसे ज्यादा है ना, यदि एप्सिलॉन वन ज्यादा है तो एप्सिलॉन वन को हम कंपेयर कर देंगे किसके साथ, एप्सिलॉन वाई टी के साथ, किसके साथ कंपेयर करेंगे, एप्सिलॉन वाई टी यील्ड पॉइंट की स्टेट के साथ कंपेयर कर देंगे। और यदि एप्सिलॉन टू बड़ा है तो एप्सिलॉन टू को कर देंगे, एप्सिलॉन थ्री बड़ा है तो एप्सिलॉन थ्री को कर देंगे। तो जस्ट यू हैव टू कंपेयर द बिगर वैल्यू विद यील्ड पॉइंट स्टेट, और एप्सिलॉन वन निकालना आपको आता ही है, बहुत आसान है, सिग्मा वन बाई माइनस न्यू टाइम सिग्मा टू बाई, है ना, न्यू टाइम सिग्मा थ्री तो जीरो ही हो जाएगा, तो एप्सिलॉन वन ये हो जाएगा। ऐसे ही आप एप्सिलॉन टू निकाल लीजिए, एप्सिलॉन थ्री निकाल लीजिए, न्यूमेरिकल वैल्यू चेक कर लीजिए कौन सी स्ट्रेन बिगर है, बिगर वाली को यील्ड पॉइंट से कंपेयर कर दीजिए, दैट्स ऑल। तो मेरे ख्याल से ये थ्योरी भी क्लियर है। अब देखो जब यूनिएक्सियल समझ में आ जाता है तो बाईएक्सियल फटाफट समझ में आ जाता है। अब तीसरी थ्योरी पे आते हैं, मैक्सिमम स्ट्रेन एनर्जी थ्योरी, बाईएक्सियल के इसमें मैक्सिमम स्ट्रेन एनर्जी थ्योरी। अब इसमें क्या होता है, सिग्मा वन एग्जिस्ट करता है, सिग्मा टू एग्जिस्ट करता है, सिग्मा थ्री एग्जिस्ट नहीं करता है, जीरो है। तो इस पर्टिकुलर केस में स्ट्रेन एनर्जी क्या होगी, हाफ सिग्मा वन एप्सिलॉन वन प्लस हाफ सिग्मा टू एप्सिलॉन टू, ये तो होगी, हाफ सिग्मा थ्री एप्सिलॉन थ्री तो जीरो हो जाएगा क्योंकि सिग्मा थ्री कंपोनेंट जीरो है। तो ये हमारी स्ट्रेन एनर्जी होगी, इस स्ट्रेन एनर्जी को हम कैलकुलेट कर सकते हैं बड़े आराम से, हाफ सिग्मा वन, है ना, सिग्मा वन एप्सिलॉन वन की वैल्यू रख दो, एप्सिलॉन वन की वैल्यू क्या है, अभी तो बताया था एप्सिलॉन वन एच सिग्मा वन बाई ई माइनस न्यू टाइम सिग्मा टू बाई, है ना, तो एप्सिलॉन वन की जगह हमने रख दिया सिग्मा वन बाई ई माइनस न्यू टाइम सिग्मा टू बाई, पुट कर दिया, प्लस हाफ सिग्मा टू एप्सिलॉन टू की जगह पुट कर दो, एप्सिलॉन टू क्या होगा, सिग्मा टू की वजह से तो लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन आएगी और सिग्मा वन की वजह से लेटरल स्ट्रेन आएगी, तो ये एप्सिलॉन टू हो जाएगा, सिग्मा थ्री की वजह से कुछ नहीं आएगा क्योंकि जीरो है खुद, तो ये हो जाएगा सिग्मा टू बाई माइनस न्यू टाइम सिग्मा वन बाई। इसको सॉल्व कर दीजिए तो सॉल्व करने के बाद आपको वन अपॉन टू ही तो आपका कॉमन हो जाएगा, और अंदर में जो चीजें आएंगी वो कुछ इस तरह से आएंगी, सिग्मा वन स्क्वायर प्लस सिग्मा टू स्क्वायर माइनस, को सॉल्व करेंगे आप फाइनली तो न्यू टू न्यू सिग्मा वन सिग्मा टू, ये आपका फॉर्मूला बनेगा टोटल स्ट्रेन एनर्जी का इन केस ऑफ बाईएक्सियल केस, इन केस ऑफ बाईएक्सियल केस, है ना। और आपका यूनिएक्सियल केस में फॉर्मूला बड़ा आसान था, और वो फॉर्मूला क्या था, सिग्मा वन स्क्वायर डिवाइडेड बाय टू ही था, केवल इतना था फॉर्मूला स्ट्रेन एनर्जी का यूनिएक्सियल केस में। लेकिन अब स्ट्रेन एनर्जी का फॉर्मूला थोड़ा सा फैल गया है, तो यदि इस फॉर्मूले में आप सिग्मा टू को जीरो पुट कर देंगे तो ये कौन सा केस बन जाएगा, यूनिएक्सियल केस में कन्वर्ट हो जाएगा।
तो ये जीरो हो जाएगा, ये जीरो, ये पार्ट भी जीरो हो जाएगा, तो कुल मिलाकर के आप इसी फॉर्मूले में वापस लौट आएंगे। यदि आप सिग्मा टू को जीरो पुट कर देंगे बाई एक्साइल की स्टेट एनर्जी में, तो आप यूनिएक्साइल स्टेट एनर्जी की ओर अग्रसर हो जाएंगे, आपको वही फॉर्मूला मिल जाएगा। तो ये आपने स्टेट एनर्जी निकाल ली, तो अब बताओ यील्ड पॉइंट की स्टेट एनर्जी कितनी है, बताओ भाई कोई भी, यील्ड पॉइंट की स्टेट एनर्जी का फॉर्मूला क्या है? S y t square divided by 2 e, बिल्कुल सही है। तो बस अब इन दोनों को आपस में क्या करना है, कंपेयर करना है। तो जैसे ही इनको इक्वल करके कंपेयर करोगे तो 2e क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, है ना। इसका डिनोमिनेटर भी 2e है, उसका डिनोमिनेटर भी 2e है, तो आपको फाइनल वर्किंग फॉर्मूला ये मिल जाएगा कि सिग्मा 1 स्क्वायर प्लस सिग्मा 2 स्क्वायर माइनस 2 न्यू सिग्मा 1 सिग्मा 2 मस्ट बी इक्वल टू एस वाई टी स्क्वायर। जब भी हम इस थ्योरी को अप्लाई करेंगे तो हम इस फॉर्मूले का यूज करेंगे इन केस ऑफ मैक्सिमम स्ट्रेन एनर्जी थ्योरी, ठीक है। तो बाई एक्सएल के केस में आज हमने 3 थ्योरी कवर कर ली है, टाइम फिनिश होने को है, बाकी जो दो थ्योरी हैं, और अब इतना समझाने के बाद यू कैन डू ऑफ योर सेल्फ, है ना, खुद कर सकते हैं आप बाकी थ्योरी को इसी पर, है ना। और फिर ट्राई एक्सएल केस पर थोड़ी सी बात करेंगे, तो नेक्स्ट क्लास में भी हम थ्योरी ऑफ फेलियर को कंटिन्यू करेंगे, और नेक्स्ट क्लास में हम न्यूमेरिकल करेंगे ना, इन्हीं थ्योरीज के बेस पर वी विल डू ए न्यूमेरिकल। तो उससे हमें आइडिया लगेगा कि वट एवर वी हैव लर्नड इन द थ्योरी हाउ इट इज यूजफुल इन कैलकुलेटिंग द डायमेंशंस ऑफ द कंपोनेंट, ठीक है। तो अभी क्लास को हम एंड करेंगे, यदि कोई क्वेरी है तो प्लीज आस्क। आज तो लैब है सर? हाँ आज लैब है 2 से 3, है ना, और नेक्स्ट क्लास मतलब मेरा कल की क्लास से है, थ्योरी क्लास नेक्स्ट।